हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। तो आज मैंने पेरी पेरी फ्राइज़ बनाने का ट्राई किया मेरे माइक्रोवेव में। मेरे पास एलजी का माइक्रोवेव है। तो मैंने पहले तो फ्राइज़ डाल दिए और कन्वेक्शन मोड पे सेट कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि फ्राइज़ पक गए। और फिर उसमें मेरे पास पेरी पेरी मिक्स था किया का, तो वो मैंने उसमें ऐड कर दिया। कैसे लगे आपको पेरी पेरी फ्राइज़, आप बताइए ज़रूर। फॉर मोर वीडियो सब्सक्राइब टू माई चैनल।